Good morning. Today, I am teaching you entrepreneur for class 12. So, in this subject, I am teaching you chapter 3, that is enterprises marketing. So, in my previous video, yesterday I explained you about penetrating pricing method, creaming and skimming method, and then variable price method. Okay. Now, today I'll explain about the utility of price. Fine. Refers to the point of sale in every industry, catching the eye of the consumer and making it easy for her to buy is the main aim of a good distribution or a play strategy. So, कोई भी एक entrepreneur अपने commodity को market में लेके आता है, वो एक सही जगह पर, right place पर वो commodity sale होना चाहिए. Means consumer का demand उस particular commodity का होना चाहिए. Retailers pay a premium for the right location. तो जो retailers होते हैं, वो एक right location ढूंढते हैं कि जिस particular area से वो अपने commodity को sale करेंगे. तो हम कह सकते हैं कि द मंत्र ऑफ अ सक्सेसफुल रिटेल बिजनेस इज लोकेशन लोकेशन एंड लोकेशन. तो सही लोकेशन चूज करना किसी भी बिजनेसमैन के लिए एक बेटर और एक बेस्ट स्टेप होता है. नाउ प्लेस मिक्स डिस्ट्रीब्यूशन. सो वी हैव डिस्ट्रीब्यूशन चैनल्स थ्रू विच वी डिस्ट्रीब्यूट अवर गुड्स फ्रॉम वन प्लेस टू अनदर प्लेस. A channel of distribution or trade channel is defined as the path or route along which good moves from producer or manufacturer to ultimate consumers. तो यहाँ पे जो भी commodity manufacturer के द्वारा बनाई जाती है, वो commodity हम consumers को supply करते हैं with the help of a good distribution channel. In other word, it is a distribution network, we can say, through which the producer puts his product in the market and passes it to the actual user. तो distribution channel एक ऐसा network है जो कि help करता है producer को उसके product को market में लेके आता है और जो actual उसके users हैं वहाँ तक वो पहुँचाता है. So this channel consists of producer, consumer, users and the various middlemen like wholesaler, selling agents and retailers. We call dealers to them who interview between the producer and the consumer. तो ये जो बीच के middle persons हैं, imitators we can say, wholesaler है, selling agent है, retailers हैं, तो ये manufacturer के द्वारा जो सामान बनाया जा रहा है, producer के द्वारा जो सामान बनाया जा रहा है, उसको ultimate consumer तक पहुंचाने में help करते हैं. So we can say channel service to bridge the gap between the point of production and the point of consumption, thereby creating time, place and position utilities. तो हम कह सकते हैं कि जो हमारा distribution channel है, वो अपने आप में एक bridge की तरह काम करता है, वो gap को fill करता है, जो कि एक producer और consumer के बीच में होता है, ठीक है? ये समय की और जगह की और लोगों के द्वारा जो utility है, जिसका need है, उसको वो fulfill करता है. Now, next, a channel of distribution consists of three types of flow. अगर हम बात करें distribution channels के, तो basically three ways में ये divide है. जैसे कि blackboard में is mentioned, one is your downward, another one is your upward, and third one is both type. So, downward flow of goods from producer to consumer. अगर हम downward flow की बात करें, तो वो producer से consumer तक का है. कि आप प्रोड्यूसर बनाते हैं, क्वांटिटी को आप क्रिएट कर रहे हैं, यू मेक एंड देन इट कम्स टू द कंज्यूमर. देन सेकेंड फ्लो ऑफ कैश पेमेंट ऑफ गुड्स फ्रॉम कंज्यूमर टू प्रोड्यूसर एंड इन अनदर वन विच इज अपवर्ड. अब नेक्स्ट स्टेप क्या होगा? पहला वाला स्टेप में तो प्रोड्यूसर ने क्वांटिटी बनाया और वो कंज्यूमर को सप्लाई किया, दिस इज डाउनवर्ड फ्लो, इसको हम डाउनवर्ड फ्लो कहेंगे. और जब कंज्यूमर क्वांटिटी को बनाता है एंड नहीं प्रोड्यूसर कमोडिटी को बना रहा है एंड कंज्यूमर पे ही पे इन द फॉर्म ऑफ द कैश पेमेंट कर रहा है, तो वो अपवर्ड फ्लो हम कह सकते हैं. थर्ड फ्लो ऑफ मार्केटिंग इन्फॉर्मेशन इन बोथ डाउनवर्ड एंड अपवर्ड डायरेक्शन. अगर हम थर्ड फ्लो की बात करें, तो वो मार्केटिंग इन्फॉर्मेशन प्रोवाइड करता है, जिसमें दोनों ही फ्लो होते हैं,
both downward as well as upward. So flow of information on new product, new uses of existing products from producer to the consumer. तो जो हमारा न्यू प्रोडक्ट होता है, जो नया प्रोडक्ट हम मार्केट में लॉन्च करते हैं, वो अपवर्ड भी हो सकता है, डाउनवर्ड भी हो सकता है, क्योंकि उसमें सबसे पहले हम मार्केट इन्फॉर्मेशन प्रोवाइड करते हैं टू अवर कंज्यूमर थ्रू एडवर्टाइजिंग. एंड फ्लो ऑफ इन्फॉर्मेशन एंड द फ्लो ऑफ फीडबैक ऑन द वॉन्ट्स, सजेशन, कंप्लेंट्स एक्सेट्रा. तो हम कह सकते हैं कि इसमें जो हमारा फ्लो है वो हम कंज्यूमर से भी लेते हैं, वी टेक द फीडबैक फ्रॉम देम, their wants we study, their suggestion we'll take, and we take the complaints also. So as per the need, as per the suggestion and complaints, the manufacturer produce the goods. So last wala jo aapka marketing information wala flow hai, ye dono hi rehta hai. Sirf producer ka kaam ye nahi ki commodity ko bana karke aap consumer ke upar thop de, jisko hum keh sakte hain downward flow of goods. It is not like that. इट इज द बोट टाइप ऑफ डायरेक्शन, इट्स फ्लो. आप तभी गुड्स को बनाएंगे आफ्टर टेकिंग द फीडबैक फ्रॉम द कस्टमर अबाउट देयर वॉन्ट्स, अबाउट देयर सजेशंस, कंप्लेंट्स एंड देयर वे ऑफ यूजिंग द कॉमोडिटी. नाउ एन एंटरप्रेन्योर हैज अ नंबर ऑफ अल्टरनेटिव चैनल्स अवेलेबल टू हिम फॉर डिस्ट्रीब्यूटिंग हिज प्रोडक्ट. तो कोई जो भी हमारा एक एंटरप्रेन्योर है, जो भी बिजनेसमैन है, उसके पास बहुत से अल्टरनेटिव चैनल्स होते हैं जिसकी वजह से वो अपनी कॉमोडिटी को सेल करता है, अल्टीमेट कंज्यूमर तक पहुंचाता है. सो दीज चैनल्स वेरी इन द नंबर एंड टाइप्स ऑफ मिडलमैन इन्वॉल्व. अब इस डिस्ट्रीब्यूशन चेन में जो एंटरप्रेन्योर्स हैं उसको जो मिडलमैन है वो हेल्प करते हैं. नाउ सम चैनल्स आर शॉर्ट एंड डायरेक्टली लिंक्ड प्रोड्यूसर विद कंज्यूमर्स, whereas other channels are long and indirectly linked with a two through one or more middleman. तो कुछ तो distribution channels में हम कह सकते हैं कि very shortly the goods supply to the consumer, okay? हम उन goods की बात करते हैं जो direct manufacturer से consumer खरीदता है. और another जो हमारा है next one, जिसमें one middleman you will found who distribute your goods to the consumer. And in third channel, you will found two or more middle persons who take the goods from manufacturer, then keep store for some time, and at the time of the retailer's demand, they give to the retailer, and then ultimate they sell to the consumer. So these channel of distribution are broadly divided into four types. So four type ke ye aapke distribution channels mein jo डिस्ट्रीब्यूशन में जो हेल्प करते हैं वो हम पढ़ेंगे. नाउ फर्स्ट ऑफ ऑल प्रोड्यूसर, पी इज फॉर प्रोड्यूसर एंड ए फॉर एजेंट, डब्ल्यू फॉर होलसेलर, आर फॉर रिटेलर एंड सी फॉर कंज्यूमर. ओके, नाउ लेट मी एक्सप्लेन यू फर्स्ट प्रोड्यूसर कंज्यूमर और प्रोड्यूसर कस्टमर. इसको हम डायरेक्ट चैनल जीरो लेवल चैनल भी कहते हैं. दिस इज द सिंपलेस्ट एंड शॉर्टेस्ट चैनल इन विच नो मिडल मैन इज इन्वॉल्व एंड प्रोड्यूसर्स डायरेक्टली सेल देयर प्रोडक्ट टू द कंज्यूमर. तो जो डायरेक्ट चैनल और जीरो लेवल का जो चैनल है, इसमें डायरेक्ट जो प्रोड्यूसर होता है वो कंज्यूमर के अपने गुड्स को सेल करता है, इसमें कोई भी मिडल मैन इन्वॉल्व नहीं होता. इट इज फैक्ट एंड इकोनॉमिकली चैनल ऑफ डिस्ट्रीब्यूशन. इसको हम इसको इकोनॉमिकली बेस्ट वे डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ चैनल कहेंगे, क्योंकि यहाँ पे आपका डिस्ट्रीब्यूशन में, ट्रांसपोर्टेशन में कोई पैसा नहीं लगता. सो अंडर इट द प्रोड्यूसर और एंटरप्रेन्योर परफॉर्म्स ऑल द मार्केटिंग एक्टिविटीज हिमसेल्फ एंड हैज फुल कंट्रोल ओवर द डिस्ट्रीब्यूशन. तो यहाँ पे जो आपका एंटरप्रेन्योर है, जो बिजनेसमैन है, वो मार्केटिंग की जितनी भी एक्टिविटीज होती है वो उसके हाथ में होती है, ओवरऑल कंट्रोल ही हैज. अब प्रोड्यूसर में सेल डायरेक्टली टू कंज्यूमर थ्रू डोर टू डोर सेल्स पर्सन एंड डायरेक्ट मेल थ्रू हिज और ओन रिटेल स्टोर. तो यहाँ पे जो प्रोड्यूसर होता है वो डायरेक्ट कंज्यूम करता है, डायरेक्ट ही गिव्स टू द कंज्यूमर एंड ही सेल हिज गुड्स डोर टू डोर. ओके, एंड दे डायरेक्ट मेल टू द कंज्यूमर. Big firms adopt this channel to cut distribution cost and to sell industrial product of high value. Okay,
तो जो प्रोडक्ट बहुत ज़्यादा हाई कॉस्ट के होते हैं, हाई प्राइस हाई वैल्यू रखते हैं, उन पर्टिकुलर प्रोडक्ट्स को स्पेशली हम इंडस्ट्रियल जो प्रोडक्ट होते हैं उनकी बात कर रहे हैं, वो डायरेक्ट डिस्ट्रीब्यूट किए जाते हैं कंज्यूमर को. ठीक है, स्मॉल प्रोड्यूसर एंड प्रोड्यूसर्स ऑफ पैरिशेबल कॉमोडिटीज ऑल्सो सेल डायरेक्टली टू द लोकल कंज्यूमर. जो पैरिशेबल गुड्स हैं जो जल्दी खराब हो जाते हैं वो भी मैन्युफैक्चरर या जो प्रोड्यूसर हैं डायरेक्ट कंज्यूमर को सेल करते हैं, ताकि एक तो सामान का जो वेस्टेज है वो नहीं हो, और विद इन अ शॉर्ट पीरियड ऑफ टाइम कंज्यूमर डायरेक्ट गेट द कॉमोडिटी फ्रॉम द प्रोड्यूसर. सो इट इज वन ऑफ द, वी कैन से कट आउट द मिडल मैन मैथड मैन्युफैक्चरर अप्लाइज. ओके, सो यहाँ पे प्रोड्यूसर डायरेक्ट कंज्यूमर को कॉमोडिटी सेल करता है. नाउ अनदर वन, प्रोड्यूसर रिटेलर कस्टमर, इट इज डायरेक्ट वन लेवल. ये सेकेंड फॉर्म ऑफ चैनल ऑफ डिस्ट्रीब्यूशन है. तो सबसे पहले हमने पढ़ा डायरेक्ट चैनल, जिसको हम जीरो लेवल चैनल भी कहते हैं डिस्ट्रीब्यूशन का, एंड अनदर वन इनडायरेक्ट वन लेवल. दिस चैनल ऑफ डिस्ट्रीब्यूशन इन्वॉल्व्स ओनली वन मिडिल मैन, इसमें सिर्फ एक ही मिडिल मैन आता है जिसको हम कहते हैं रिटेलर. सो वी कैन से अंडर इट द प्रोड्यूसर सेल हिज और प्रोडक्ट टू बिग रिटेलर्स हु बाय द गुड्स इन अ लार्ज क्वांटिटी, जो बहुत ज़्यादा लार्ज क्वांटिटी में गुड्स को खरीद के रख रहे हैं, एंड हु इन टर्न सेल टू द अल्टीमेट कंज्यूमर. और नेक्स्ट टर्न जो वो लेंगे कि वो कंज्यूमर को सेल करेंगे. दिस चैनल रिवल्स द मैन्युफैक्चरर फ्रॉम बर्डन ऑफ सेलिंग द गुड्स हिमसेल्फ. तो यहाँ पे जो मैन्युफैक्चरर है, जो प्रोड्यूसर है, वो सेलिंग का जो बर्डन है वो थोड़ा सा उसका रिटेलर कम करता है, एंड एट द सेम टाइम गिव्स हिम कंट्रोल ओवर द प्रोसेस ऑफ डिस्ट्रीब्यूशन. दिस इज ऑफन सूटेड फॉर द डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ कंज्यूमर ड्यूरेबल एंड प्रोडक्ट ऑफ हाई वैल्यू. तो यहाँ पे भी जो हम प्रोडक्ट की बात करें, ये वो प्रोडक्ट होते हैं जो थोड़ा बहुत ड्यूरेबल हैं, एज वेल एज द प्रोडक्ट हैव हाई वैल्यू. ओके, तो यहाँ पे जो डिस्ट्रीब्यूशन चैनल बनता है वो प्रोड्यूसर रिटेलर और कस्टमर बनता है. ठीक है, नाउ द थर्ड वन, प्रोड्यूसर होलसेलर रिटेलर एंड कस्टमर, इट इज टू लेवल चैनल वी कैन से. तो सबसे पहले हमने पढ़ा जीरो लेवल का चैनल, सेकेंड हमने पढ़ा इनडायरेक्ट लेवल चैनल, और थर्ड में हम पढ़ रहे हैं टू लेवल्स चैनल. सो दिस इज द मोस्ट कॉमन एंड ट्रेडिशनल चैनल ऑफ डिस्ट्रीब्यूशन. अंडर इट टू मिडिल मैन होल सेलर्स एंड रिटेलर्स आर इन्वॉल्व. तो ये जो डिस्ट्रीब्यूशन चैनल होता है इसमें आपके दो मिडिल मैन एज वेल एज टू होल्स मे बी टू होल सेलर एंड रिटेलर्स यू इन्वॉल्व. ओके, तो यहाँ पे जो प्रोड्यूसर है वो जो भी अपने प्रोडक्ट को सेल करता है वो सबसे पहले होलसेलर्स के पास जाता है. फॉर सम टाइम दे स्टोर इन देयर वेयर हाउसेस एंड नेक्स्ट टर्न ही सेल टू द रिटेलर्स. और जो रिटेलर होता है वो फाइनल प्रोडक्ट को अल्टीमेट कंज्यूमर को सेल करता है. तो ये जो चैनल है वो सूटेबल है प्रोड्यूसर्स के लिए, बिकॉज इट इज अ लिमिटेड फाइनेंस द प्रोड्यूसर इन्वेस्ट एंड नैरो प्रोडक्ट लाइन product we can say sell through this channel. So need expert services and promotional support of wholesalers needed here. This is mostly used for the product with widely scattered market. जो market में बहुत ज़्यादा फैला हुआ है, market में लोग उसको पसंद करते हैं, they demands. So ऐसे product को two levels channel से distribute किया जाता है. तो इस distribution channel में आपका producer, wholesaler, retailer और customer आता है. ठीक है, now this much is enough for today. In my next video I'll explain the fourth distribution channel part, that is producer, agent, wholesaler, retailer and customer. Thank you and have a nice day.